नमस्कार दोस्तों, आज है 6 अप्रैल 2026। आज के करंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण अपडेट्स इस प्रकार हैं। पहला प्रश्न, नमो ड्रोन दीदी योजना के तहत महिला ड्रोन पायलटों को प्रशिक्षित करने वाला अग्रणी राज्य कौन सा बना है? तो ये बना है कर्नाटक। अगला प्रश्न है, 3 अप्रैल 2026 को विशाखापट्टनम में किस उन्नत स्टील्थ फ्रिगेट को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है? तो ये शामिल किया है INS तारागिरी को। नेक्स्ट प्रश्न है, खेलो इंडिया ट्राइबल गेम्स 2026 का पहला संस्करण कब संपन्न हुआ? तो ये संपन्न हुआ है 4 अप्रैल 2026 को छत्तीसगढ़ में। इस टूर्नामेंट में कर्नाटक ने शीर्ष स्थान हासिल किया है। डेली करंट अफेयर्स के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।